Welcome to Momspresso. Thank you so much for joining us for this extra special session. And I say that because of our guest today. This was a month of deep introspection for us at Momspresso as we all put our thoughts together on what we need to do to choose to challenge in our lives, what we need to choose to challenge to make a better future for our children. And let's start with smashing stereotypes and create a gender-sensitive environment at home. लेकिन ये करना कैसे है? इसका आंसर देने के लिए हमारे साथ आज हैं कमला भसीन, इंडिया की सबसे जानी मानी और चहेती डेवलपमेंटल फेमिनिस्ट एक्टिविस्ट तो ये हैं ही, पर साथ साथ पोएट और ऑथर भी हैं, सोशल साइंटिस्ट हैं. इनके इतने एक्लेड हैं कि मैं शायद गिन ना पाऊं अभी. बट विद ओवर 5 decades ऑफ वर्क, Ms. Bhaseen is deeply engaged with several socio-political issues, and especially those related to gender, patriarchy, men, masculinities, feminism. आज समझते हैं कि फेमिनिज्म आखिर है क्या, हमें अपनी जिंदगी में चाहिए क्यों, जरूरी क्यों है, और इसको इंप्लीमेंट कैसे करें. कमला जी, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस. वी आर सो थ्रिल्ड टू हैव यू ऑन बोर्ड. तो इक्वालिटी जिंदाबाद, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जिंदाबाद. चूंकि मार्च का जिक्र कर रही हैं पारुल, तो मैं अपनी तमाम 4 मदर्स और 4 फादर्स को सलाम करती हूं जिन्होंने हमारे लिए संघर्ष किए, और आज पारुल जैसी होनहार औरतें हमारे देश में हैं. अगर उन्होंने संघर्ष नहीं किए होते तो हम लोग शायद यहां ना पहुंच पाते. और मुझे लगता है कि हम सबको कोशिश करनी है कि हमारी बेटियां और बेटे और आजाद माहौल में जिए. थैंक यू पारुल, मुझे बुलाया आपने. नहीं, थैंक यू सो मच. जैसे मैंने कहा, आपसे हमें बहुत कुछ सीखना है. मतलब आपने हर लेवल पे हर उम्र के लोगों से बात करी है, बच्चों से, औरतों से, मर्दों से. आपने कुछ सिंपल से जो डिफिकल्ट कॉन्सेप्ट्स हैं उनको बड़े सिंपली समझाया है, और आज हम लोग की चर्चा बस उसी बारे में है. कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट्स हैं जो हम लोग को आज तक समझ नहीं आए, इवन तो वी लिविंग देम एवरी डे, वी गोइंग थ्रू द सेम रिग्मरोल, रट, आप जो भी कहें, और कभी कभी वो चीजें समझ नहीं आती है. तो वी नीड समबडी लाइक यू टू कम एंड ब्रेक इट डाउन फॉर अस. अरुण, मुझसे सवाल पूछो. उसके पहले 2 बातें कह दूं. हाँ जी. एक तो Momspresso को बधाई दे दूं फॉर ऑल द एक्सेलेंट वर्क यू आर डूइंग. आई कांट बिलीव दैट यू हैव ओवर 20 मिलियन पीपल फॉलोइंग यू. एंड सिंस यू आर अबाउट मदर्स, आई वांट टू सल्यूट ऑल द मम्स इन द वर्ल्ड, बिकॉज मदरिंग फॉर मी is the most creative, most challenging, and most satisfying of activities. Those who mother are really lucky. But for me, Parul, mothering is of 2 types. One is biological mothering. And I really have no idea why nature did not give men this opportunity, this power. I feel terrible for all the men who can't do biological mothering. But never mind, friends. ठीक है, अब जो हो गया, आपकी किस्मत खराब थी, अगली बार आप औरत बन के पैदा हो, मम बन जाए. लेकिन the second kind of mothering for me is the real important mothering, which is social and emotional mothering. And for that, you don't need a female body. My definition of that mother is anyone for whom the needs and interests of the other come before his or her needs and interests is a mother. No, Mother Teresa never produced a child biologically. But how many million people, children she mothered. And I'm told that Gandhi ji, when he heard that India was calling him father of the nation, he's supposed to have said, actually, I would be much happier the day I would be good enough to be considered a mother. So I really want
I do want people to realize that mothering is not only biological. And I think the time has come that we have organizations which are called Dadspressos. Yes, soon. That dads also, it's not just a matter of giving a check at the end of the month. Dadding should be equally involved, equally like that espresso. And then we will see the kind of children which will grow, taking the best from both of them. So that's the day I'm waiting for. Thank you. We hope to call you, invite you on a Dadspresso session also very soon. So in the future, but it has been thought of, I have to tell you that. Yeah. Or a Parentspresso, because again, why make it gender specific? Why put it again and again and again as if only women? Because we produce. तो भैया हमने सबसे ज्यादा बड़ा काम तो कर ही दिया है. हाल तो आप सकते ही हो, अब ये तो आपकी मजबूरी थी, आप नहीं कर पाए. अब तो कोई मजबूरी नहीं है तो कर सकते हैं. एंड दैट्स व्हाट वी नीड टू डू, एंड आई विल हैप्पीली कम फॉर दैट. एब्सोल्युटली. सो आई एम गोइंग टू स्टार्ट विद अ लार्जर पिक्चर. व्हेनेवर समथिंग अनटूवर्ड हैपेंस, कोई भी हादसा होता है, इंसिडेंट होता है, तो हम लोग बात करते हैं कि सरकार को ये करना चाहिए था, ये पॉलिसीज होनी चाहिए थी, जो एनजीओज हैं उन्होंने ये क्यों नहीं किया. बहुत तरह की बातें होती हैं. हम लोग ये कम सोचते हैं कि हमें क्या करना चाहिए था. और मुझे पता है आपने कई बार यही बोला है कि पेट्रियार्की का पहला स्कूल घर होता है, हमारा ही अपना घर होता है. एंड यू ऑल्सो मेंशन दैट पेट्रियार्की फर्स्ट टीचर आर अस मदर्स. तो वी ऑल नीड टू अंडरस्टैंड कि हम लोग क्या गलत कर रहे हैं, जो ये पेट्रियार्की की जो ट्रेडिशंस हैं, कुछ होंगी अच्छी ट्रेडिशंस, लेकिन ज्यादातर तो हमें ये गलत ही ट्रेडिशंस दिखने को आती हैं, कि ये खत्म होने की जगह प्रोपगेट होती जा रही हैं. तो क्या, कहाँ से शुरुआत करनी चाहिए हमें? नहीं, बिल्कुल सही कहा. तुम छोटी हो मुझसे, तो मैं तुम्हें तुम कह दूं तो बुरा तो नहीं लगेगा. नहीं, प्लीज करिए, प्लीज. बहुत छोटी हो तो पारुल, हम घरों में पैदा होते हैं और घरों में ही हमें सब कुछ सिखाया जाता है. जेंडरिंग घरों में सिखाते हैं. हम किस जाति के हैं, कास्ट के, घरों में सिखाते हैं. हम किस धर्म के हैं, घरों में सिखाते हैं. हम अमीर हैं कि गरीब हैं, घरों में सिखाते हैं. यानी हम इंसान पैदा होते हैं, सबको गले लगा सकते हैं, लेकिन हमें हमारे परिवार, they put us into boxes of caste, class and gender. And here I would like to explain very quickly what is gender. Gender doesn't mean man or woman, girl or boy. Gender is the way society defines a girl or a boy. जैसे ये मेरा दुपट्टा है ना, ये gender है. मेरा जिस्म, उसको हम कहते हैं sex. वो कुदरत बनाती है. और कुदरत doesn't tell anybody whether you will become a prime minister or you will become a pilot or you will become a nurse. कुदरत सिर्फ दो चीज बताती है, वो है कि औरत बच्चा पैदा करेगी और मर्द वो बच्चा पैदा करने का सीड देगा. इसके अलावा कुदरत ने नहीं कहा कि कमला लड़की है तो उसको दुपट्टा पहनना है, उसको लंबी जुल्फे रखनी है, उसके कान छेदने हैं. और कुदरत ने नहीं कहा कि कमला का भाई सुपीरियर है, प्रॉपर्टी उसको मिलेगी. कुदरत भेद बनाती है, डाइवर्सिटी बनाती है, गोरा काला, टॉल शॉर्ट. बट नेचर हैज नेवर सेड that the white people are superior to anybody, or a tall man is superior to a short man, or an elephant is superior to an ant. Elephant apni jagah hai, apni jagah. Cheeti apni jagah hai, gore apni jagah hai, kale, saanwale, brown apni jagah hai. All these things are done by society. And what is patriarchy? Patriarchy is a social system which says men are superior. And in that
social system, men have control over three things. Sari resources, more control over them. Decision making and ideology. Hum kya sochte hain? Kya sahi hai? Kya galat hai? To aurtein bhi patriarchy mein paida hoti hain. Marad bhi patriarchy mein paida hote hain. To hum dono patriarchal ho sakte hain. To agar hum patriarchy ko mante hain Parul, to hume bachchon ko sikhana padega na ki kaun superior hai, kaun inferior hai. So this is called gendering. Ladke, tu superior hai. Tu ghar ka malik hai. जब तू पैदा हुआ था तो ढोल बजे थे, तब इतनी मिठाई बटी थी, और तू तो दूसरी बेटी तू पैदा हो गई, हम तो खुश नहीं थे तेरे पैदा होने पे. एंड दे नो इट, दे कैन फील द वाइब्स फ्रॉम आवर बॉडीज. सो दैट इज सोशली कंस्ट्रक्टेड, और वो सोशल कंस्ट्रक्शन ऑफ जेंडर की जिम्मेदारी हम माओं को देते हैं कि अपने पैरों पर पे मारो कुल्हाड़ी. Right. See, teach your children who is superior, who is inferior. Tell your boy he can go out anytime, come back anytime, he can eat the best food, he will go to the best school. And tell your girl, tu paraya dhan hai. So this is what society does to us. And sometimes I have found, Parul, ke hum aurte zyada patriarchal hoti hain. क्यों? क्योंकि हम कम पढ़ी लिखी होती है ज्यादातर अपने मियाओं से, हम कम एक्सपोज्ड होती हैं, हम हमारे पास रूल्स को चेंज करने की आजादी और पावर कम होती है. सो वी प्ले द सेम गेम जनरेशन आफ्टर जनरेशन. सो द बॉयज एंड गर्ल्स वी प्रोड्यूस, they are already, क्या कहते हैं, उनकी वायरिंग पेट्रियार्कल हो जाती है. लड़की को पता है उसने लड़की होने के नाते क्या करना है, उसको पता है कि उसको प्रॉपर्टी नहीं मिलेगी घर की, उसको पता है कि उसको किसी और के घर जाकर जीना होगा, तो उसकी अपनी विल तो हो नहीं सकती, उसको तो हां जी हां जी हां जी करना ही पड़ेगा. और उसको कहा जाता है, देख ससुराल में हमें बदनाम ना करना. सो All this we women have to do. और अगर घरों में आपने कहा कि लोग कहते हैं कि जी एनजीओ क्यों नहीं कर रहा, तो एनजीओ में जो लोग आते हैं वो कोई चांद से उतर के आते हैं क्या? वो भी घर से आते हैं. जो सुप्रीम कोर्ट के जज साहब कहते हैं कि आपने वो 12 साल की लड़की का रेप किया था, अब आप शादी कर लो उससे, वो इसी पेट्रियार्कल घर से आए हैं. उनके ऊपर वो 20 साल के पढ़ाई ने और 30 साल के जज बनने ने कोई फर्क ही नहीं किया उन्हें. तो मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट कम फ्रॉम होम्स, पुलिस पीपल कम फ्रॉम होम्स, एनजीओ पीपल कम फ्रॉम होम्स, एंड जर्नलिस्ट कम फ्रॉम होम. राइट. तो बीबी जो घर सिखाएंगे वही तो हम बाहर लाएंगे. तो इसलिए मदरिंग का जो जिम्मेदारी है वो बहुत बहुत बड़ी है, मगर वो जिम्मेदारी हम औरतें और मर्द कैसे निभा सकते हैं? क्योंकि जब तक हम माँ बाप बनते हैं तब तक तो हमें पेट्रियार्की भी सिखा दी जाती है, कास्ट भी सिखा दी जाती है, धर्म भी सिखा दिया जाता है, और हम उसको मानते हुए बड़े होते हैं. तो अगर मदर्स और फादर्स को कुछ चेंज करना है तो सबसे पहले उन्हें हमें खुद को चेंज करना होगा, खुद को परखना होगा कि मैं कहां कहां पेट्रियार्कल हूं, यानी कहां कहां मैं अपने कॉन्स्टिट्यूशन को नहीं मान रही. और मैं यहां कॉन्स्टिट्यूशन लाना चाहती हूं. आज हम जो बराबरी की बात करते हैं वो कॉन्स्टिट्यूशन की ताकत पर करते हैं. मेरा देश का कॉन्स्टिट्यूशन कहता है, कमला तुम बराबर हो, तुम किसी के नीचे नहीं हो, तुम किसी से कम नहीं हो, चाहे तुम्हारी जाति क्या है, धर्म क्या है, या तुम्हारा जेंडर क्या है. यू आर एन इक्वल सिटीजन ऑफ दिस कंट्री एंड यू शुड फाइट फॉर योर राइट्स टू रिस्पेक्ट द कॉन्स्टिट्यूशन. सो पारुल, व्हाटएवर आई डू आई फील
मैं तो अपने कॉन्स्टिट्यूशन को लागू करने के लिए ही करती हूँ और कॉन्स्टिट्यूशन की मोहब्बत में करती हूँ। Absolutely. अब मेरा अब इसी से कनेक्टेड अगला क्वेश्चन है कि ये तो हमने बात करी कि yes, the constitution gives me that right to equality. लेकिन मेरे घर में सिचुएशन कुछ जब थोड़ी सी अलग होती है, मैं आपको कुछ कॉमेंट्स I'll just read them aloud. These came in from women. We were having a discussion previously through the pandemic. We've had many discussions. एक हम बात कर रहे थे कि औरतों पे ज्यादा फिजिकल और मेंटल लोड आ गया है बिकॉज ऑफ द लॉकडाउन एक्सेट्रा. तो ये कमेंट्स हैं कुछ, किसी ने बोला कि कितना भी काम कर लो सब यही बोलते कि घर में काम ही क्या है, हम कम्युनिकेट करने की कोशिश करते हैं लेकिन व्हाट इफ द अदर पर्सन इज नॉट एट ऑल इंटरेस्टेड इन कम्युनिकेशन, हस्बैंड्स आर ओनली ऑन देयर मोबाइल, व्हाट टू डू, दे डोंट बॉदर व्हाट इज गोइंग ऑन. अगर फैमिली मेंबर्स इतना समझ लें कि यस यू आर डूइंग वर्क, यू आर वर्किंग हार्ड, देन आई थिंक देयर इज नो प्रॉब्लम. जैसे आपने कहा महिलाएं ही नहीं अपनाती हैं कि पुरुष काम करें साथ साथ, एक महिला दूसरे महिला को ताना मारती है जब उसका पति उसकी हर काम में मदद करता है. तो व्हेन वुमेन आर नॉट फीलिंग गुड अबाउट देयर ओन पोजीशन इन द हाउस, व्हेन दे आर फीलिंग अनअप्रिशिएटेड, दे आर एग्जॉस्टेड, हाउ कैन दे गो अबाउट क्रिएटिंग चेंज एट होम, पहले वो अपने ही मन को कैसे मनाए. एंड आई नो I just saw somebody's comment. Julie ने शायद कहा है, Julie अनुराग शर्मा, I am struggling. Julie, अगर आप अपने experiences लिखना चाहें तो please लिखिए. Let's see what we can do for you, what kind of a solution we can get. And I'm sure it's similar to the kind of comments that I've read out. कि हम करना चाहते हैं लेकिन हमारे घर में कोई situation नहीं है, औरतों की तो कोई सुनता नहीं है, माँ की कोई सुनता नहीं है, क्या किया जाए? सबसे पहले तो इस पे शोक मनाया जाए कि हम कैसी शादियों में फंसे हैं कि हमारा जीवन साथी हमें ऐसी ऐसी बातें कह रहा है. और कब कह रहा है? जब सब दुखी हैं, जब सब परेशान हैं, तो परेशानी में उसके अंदर से इतनी बेहुदा फीलिंग्स निकल रही है. तो मुझे तो अफसोस होता है ऐसे मर्दों पर. आई डोंट फील एंग्री, आई फील सैड फॉर देम कि तुम्हारे, मैं तो सोचती थी कि शायद पैंडेमिक में मर्द कहेंगे कि बीबी मैं इतना खुश हूं कि मैं आप पूरा दिन घर पे हूं, मैं तुम्हारे साथ मिलकर काम करूंगा, मैं बच्चों को मैं नहलाऊंगा, बीबी फोन को जाने दो, ये तो मेरी किस्मत से मुझे वक्त मिला है मेरे बच्चों के साथ. तो अब फिर मेरा वही बात आती है कि हमारे मर्द को ये क्यों नहीं कहते, क्योंकि उसने माँ बाप का वो रिश्ता नहीं देखा है, उसने अपनी फैमिली में ये सब नहीं देखा है, जो देखकर वो बड़ा हुआ है आज भी वो उसी तरह करता है. और दूसरी मेरी चीज, मैं औरतों से पूछती हूं कि बीबियों आपने जिस तरीके से शादियां की थी, एंड आई थिंक आई विल बी राइट अबाउट 95% वुमेन, क्या आपने बराबरी से शादी की थी? कन्यादान हुआ था ना? बिल्कुल, कन्यादान हुआ था. इसका मतलब आपने इस कॉन्सेप्ट को एक्सेप्ट किया था कि आपका दान किया जा सकता है. आपके पिता मालिक ने आपको नए मालिक को सौंप दिया, आपने नाम चेंज किया था अपना शादी के बाद, आप कुछ ए थी, आप बी हो गई थी दूसरे दिन, शायद दहेज भी कुछ लिया होगा. तो तमाम चीजें आपने एक्सेप्ट करके और कह दिया अपने जीवन साथी को. और आप उसको कहती क्या है? यू कॉल हिम पति, पति का मतलब मालिक. हैव यू एवर कंसिडर्ड यूजिंग सम अदर वर्ड लाइक जीवन साथी? व्हाट इज द मीनिंग ऑफ द वर्ड हस्बैंड? लुक इट अप. कंट्रोलर, कंट्रोलर, यस. डोमेस्टिकेटर. एनिमल हस्बेंड्री का मतलब क्या होता है? एक आजाद जानवर को डोमेस्टिकेट करके बांध दो नकेल से. दैट इज द ओरिजिनल मीनिंग ऑफ द वर्ड हस्बैंड. सो यू एग्री टू ऑल दीज कंडीशंस एंड देन यू एक्सपेक्ट इक्वालिटी? आर यू क्रेजी? एंड सो आपके साथ जो हुआ सो हुआ. डू यू प्लान टू डू द सेम फॉर योर डॉटर? एग्जैक्टली. डू यू प्लान टू डू द सेम फॉर योर सन? वो किसी को कन्यादान में लेके आएगा, उसका नाम चेंज करेगा? सो आई मीन वी रियली डोंट हैव एनीवन टू ब्लेम. आई एम अफ्रेड पारुल, इट्स सो इजी टू ब्लेम.
और हम एमए की डिग्रियां ले लेके एमबीए की डिग्रियां ले लेके शादी करते ही नाम बदल देती हैं, धाम बदल देती हैं, सब कुछ बदल देती हैं, सिंदूर लगाती हैं. व्हाट काइंड ऑफ फेस्टिवल्स डू वी एट होम फॉलो? राखी पर सिर्फ बहन बांधती है राखी भाई को, सिर्फ भाई रक्षा की कसम खाता है? क्या बहनें अपने भाइयों की रक्षा नहीं करती? क्या किसी को खाना बना के देना रक्षा नहीं है? क्या किसी के कपड़े धो देना रक्षा नहीं है? क्या किसी को प्यार कर देना रक्षा नहीं है? भैया दूज, अरे बहन के बिना भाई दूज मना ही नहीं सकते हो, उसका नाम ही बदल दो यारो, बहन भाई दूज कह दो ना. हर साल ये सारे त्योहार करती हो, फिर बराबरी की बात करती हो, आई एम सॉरी, और करवा चौथ पर ये तमाशे करती हो, सुबह से लेकर शाम तक अपनी मेहंदियां लगाती हो, करती हो. उसको कभी कहा कि मियां तुझे मुझसे मोहब्बत नहीं है क्या? पर देखो, मोहब्बत हो चाहे नहीं हो पारुल, उसको क्या फर्क पड़ेगा बीवी मर गई तो? नहीं सोचो, मटेरियली सोचो, क्या उसके कानों से चीजें छीनी जाएंगी? क्या उसको सफेद साड़ी में बैठाया जाएगा फॉर द रेस्ट ऑफ द लाइफ? क्या ससुराल में रहेगा वो बेचारा? वो क्यों करे? अगर बच्चे हैं तो फट जल्दी शादी कर लेगा, अगर बच्चे नहीं है तो झट शादी कर लेगा. उसको फर्क क्या पड़ेगा? तो यू सी, वी कांट स्टार्ट अ मैरिड लाइफ विद ऑल दीज अनइक्वल थिंग्स एंड प्रैक्टिस इनइक्वालिटी थ्रू आउट एंड देन माइंड दीज काइंड ऑफ स्टेटमेंट्स. यू bargained फॉर दिस women, एंड इवन द educated ऑफ us bargained फॉर दिस. So I think we need to begin with ourselves, and if it is too late for us, begin with your children. Don't bring a daughter-in-law, bring a daughter in your son's marriage and give her the respect and the love which you didn't get. And teach your son from today to make you a cup of tea, to wash your clothes, to go buy your pad every month. Teach him that without that pad, he couldn't have been born. And the moment you hear him with a bad comment about a woman, stop him. नहीं तो सड़कों पे लड़कियों को छेड़ेगा और अब वो जेल जाएगा. हमारी लड़कियां नहीं सहेंगी आपके लड़कों की बदतमीजी. आप हो गए 4,000 साल बहुत होते हैं बीबी, और अब तो संविधान की सपोर्ट है, लॉज की सपोर्ट है. नाउ व्हाट आर यू वेटिंग फॉर? तो घर में घर का काम दोनों का है, लड़की लड़का, मियां बीवी का है, प्रॉपर्टी दोनों की है, बिन पराया धन कोई नहीं है हमारे घरों में, दोनों इस घर के मालिक हैं. शादी करेगी बेटी तो मियां आके उसके घर में रहेगा अगर उसके पास घर है तो. सो दोनों जिम्मेदारियां निभाना सीखें. किसी का सूटकेस कोई नहीं उठाएगा. अगर मेरी बेटी से सूटकेस नहीं उठता है तो कम कपड़े लेके जाएगी. 4 जोड़ी जूते क्यों रख रही है? उठाए तो जाते नहीं. और अगर बॉयफ्रेंड के साथ रेस्टोरेंट में जाएगी ना, जब बिल आएगा ना, इधर उधर मत देखने लगना, देना चुकाना. बिना जिम्मेदारियों के राइट्स मांगना इज नॉट फेमिनिस्ट. दैट इज दैट फेमिनिन. हाय हाय मेरा बिल दे दे, हाय हाय मेरा सूटकेस उठा दे, हाय हाय धीरे चल मेरी हील में चला नहीं जा रहा, तो फिर मर पीछे पीछे चालो दे खसमान खा असी कर. Absolutely, you can't have your cake and eat it too. We were talking about घर की जिम्मेदारियां, जैसे आपने कहा कि दोनों करें, सब करें, लड़का लड़की, हस्बैंड वाइफ सब मिलके करें. तो एक जो टेंडेंसी होती है ना कि आओ हम हेल्प करें, मेरे ख्याल से ये वाला जो एथिक है ये भी है कि चलो आज हेल्प कर दें, मतलब जिम्मेदारी तो माँ की है, आज चलो हम लोग थोड़ा हाथ बटा दें. तो उसके बारे में कुछ बताइए, क्योंकि हमने भी एक अभी इनफैक्ट विमेंस डे पे ही हमने एक फिल्म निकाली थी कि घर सबका जिम्मेदारी सबकी. तो उसी बात पे थोड़ा सा और एक्सप्लेन करिए प्लीज. तो मेरे कोर्स में एक आई हुई थी,
उनके दो बच्चे थे, मेरे को बोली कि माय यू नो माय हस्बैंड इज सो हेल्पफुल, ही टेक्स माय चिल्ड्रन टू स्कूल एवरी मॉर्निंग. ओ आई सेड, तुम दोनों बच्चे दहेज में लाई थी क्या? किसी पड़ोसी के बच्चे हैं या उसके भी हैं? ही टेक्स माय चिल्ड्रन टू स्कूल, बी ग्रेटफुल, पैर छुओ बीवी. ही हेल्प्स मी इन फूड, मैं क्या खाना वो कहीं और खा के आता है क्या? ही हेल्प्स मी मेक द बेड, वो थल्ले सोता है क्या जमीन पे? बेड में नहीं सोता. तो हम औरतों ने भी ये पेट्रियार्की को इतना गहराई से ओढ़ा हुआ है, इंटरनलाइज किया हुआ है. सो आई रियली फील बोथ वुमेन एंड मेन, इफ दे वांट टू हैव ब्यूटीफुल लाइव्स एंड पार्टनरशिप के बिना कभी शादी ब्यूटीफुल हो ही नहीं सकती. इक्वालिटी के बिना डर हो सकता है, मोहब्बत नहीं हो सकती. I really truly cannot love and respect anyone who has ever treated me badly with discrimination ever. So I think, and if how do we change children? बच्चे आपके lectures से नहीं सीखते. बच्चे सीखते हैं कि पापा मम्मी से कैसे बात करते हैं, खाना कौन बनाता है, कौन बाद में खाता है, उससे सीखते हैं बच्चे. मगर वही है कि अंडा पहले कि मुर्गी पहले. तो मैं तो कहूंगी कि हम मुर्गियों को और मुर्गों को, खुद को बदलना होगा और देखना होगा कि पीपल हु गिव, पीपल हु सर्व आर द मोर ब्यूटिफुल पीपल, दे आर द मोर प्रेशियस पीपल. एंड मेन टुडे विल हैव टू अंडरस्टैंड कि पेट्रियार्की उनको बहुत कुछ दे रही है, मगर जरा सोचो तो सही भाइयों, आपसे पेट्रियार्की क्या क्या ले रही है. ममता आपसे ले लेती है, आंसू आपके आपसे ले लेती है, आपको सिर्फ एक इमोशन एक्सप्रेस करना सिखाती है, गुस्सा. प्यार करना नहीं सिखाती, मोहब्बत करना नहीं सिखाती. और लुक एट ऑल द वायलेंस मेन डू टू वुमेन, वर यू बोर्न लाइक दिस ब्रदर्स? No, no man is ever born violent. How do they become violent? In patriarchal homes, in patriarchal societies. So when people say, rape ke liye usko sazaye maut dijiye, I said, pure samaj ko dena padega sazaye maut. Samaj ne use banaya hai. Ek, ladke to ladke hote hain, kya farak padta hai? You know, ye to auraton ka hi kaam hai. ये तो मम्मियां ही करेंगी. और फिर हम उसी चीज को भुनाते रहते हैं. कैपिटलिज्म भी इसी को भुना रहा है, पूरी इंडस्ट्री इसी को भुना रही है. टू सम एक्सटेंट हम भी मॉम्स प्रेसों में इसी को भुना रहे हैं. तो हम सबको बदलना पड़ेगा. मॉम और डैड के बिना बच्चे पैदा नहीं होते. और वो मनी ऑर्डर वाले डैड, उनकी छुट्टी हो ना अब. अभी डैड्स बेचारे, उनको क्या बना दिया हमने, वो क्या होती है वो एटीएम की मशीन, उनका बटन दबाओ पैसा उगलेगा बाप, मोहब्बत नहीं निकलेगी वहां से. उसको पता नहीं बच्चा कौन सी क्लास में है, गर्लफ्रेंड्स के साथ क्या बेचारे का चल रहा है, या बॉयफ्रेंड के साथ क्या, कुछ नहीं, बटन दबाओ पैसा दे देगा. इज दैट फादरिंग? नो. And nor is that 1 minute of sex which father made you a father enough for us anymore. So I think fathers have to recognize today kitna kho rahe hain, kitni khubsurat cheez hai apne bachchon ko bada karna, unke saath raat ko sona, unko chhati se lagana, unse unke secrets janna, unse matlab sab kuch apne dil ki baat keh dena, कि अपनी कमजोरियां बता देना, ये कह देना कि मुझे भी डर लगता है बेटा कभी कभी कि ये हो गया तो क्या होगा, ये हो गया तो क्या होगा. तो मुझे लगता है कि हर माँ को पिता बनना पड़ेगा, हर पिता को माँ बनना पड़ेगा, तब बच्चे देखेंगे और तब बच्चे सीखेंगे दैट मदरिंग इज नॉट ओनली बायोलॉजिकल, दैट मदरिंग इज टेकिंग केयर ऑफ द अदर. और आप जरा देखिए तो सही कि दुनिया में जिन लोगों की पूजा होती है वो कैसे मर्द थे.
गुरु नानक का चेहरा देखो तो पता ही नहीं लगता कि माँ है कि बाप है. ब्यूटिफुल ब्यूटिफुल ऑरा. सिमिलरली बुद्धा का चेहरा देखिए. पूजा आज भी दुनिया उन्हीं की करती है जो अर्धनारीश्वर थे, जिनमें दोनों थे, जिनमें ममता ज्यादा थी. पूजा आज भी उनकी होती है, लेकिन बिलियन एयर्स वो नहीं बन पाते बेचारे. तो डर हम ये बिलियन एयर्स का करते हैं जो लूटते हैं, गरीबों को लूटते हैं, जो कोविड में हजार गुना कमा लिया, हजारों बिलियंस कमा लिए कोविड में इन बिजनेस वालों ने, वो गरीबों को नहीं दे रहे. टुडे समबडी वाज टेलिंग मी दैट ओवर अ बिलियन पीपल हैव गॉन डाउन इनटू द बिलो पॉवर्टी लाइन. तो ये बिलियनियर जो उन्होंने बिलियंस बनाए हैं 14 महीने में, कहां लेके जाएंगे? ये तो लेके नहीं जा सकते, तब इनका ये हाल है. इमेजिन इफ वी कुड टेक आवर मनी, तब हम कितने लालची और होते. इमेजिन. तो बीबी सच में मुझे लगता है कि ये जेंडर रिलेशंस, कास्ट रिलेशंस, रेस रिलेशंस इतने अनजस्ट सिस्टम्स हैं, और जब तक ये खत्म नहीं होंगे वी कैन नॉट बी हैप्पी. अब अमेरिका जैसा देश पिछले 12 महीने में जो वहां काले लोगों के साथ हुआ है, 250 साल की डेमोक्रेसी के बाद, लानत है ऐसे पैसे को. द रिचेस्ट कंट्री, लानत है. तुम्हारे यहां आज भी गरीब हैं, तुम्हारे यहां दुनिया के सबसे ज्यादा लोग मरे, ये अमीरी है क्या? जस्ट बिकॉज इंडस्ट्री है सब कुछ, एजुकेशन इंडस्ट्री बन गई, मेडिसिन इंडस्ट्री है, पैसा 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 गले में फंस गया और सबसे ज्यादा लोग मर रहे हैं. और वो छोटा सा देश क्यूबा, वो पूरी दुनिया में डॉक्टर भेज रहा है. अमेरिका सोचिए तो सही, ये पैसे का करेंगे क्या? मोहब्बत ही खत्म हो गई तो कि सारे झगड़े हमारे पैसों पर हैं. दो भाइयों के झगड़े, दो देरानियों जिठानियों के झगड़े. When we fight over these, do you think our children can learn anything else from us? No, I'm sorry. It's not possible. Really, that's why it's so important to start at home. Absolutely. So one is, of course, what we do at home, what kind of behavior we're modeling, and what we take with us to our workplace. Because if I'm at home as a mother, I've done a little bit. अपने एफर्ट करके, अपने को चेंज करके एक ज्यादा जेंडर सेंसिटिव एनवायरनमेंट बना लिया. मैं ये ख्याल रखती हूँ कि लड़की लड़की में, बेटा बेटी में मैं फर्क नहीं करती हूँ, मैं जेंडर रोल्स नहीं प्रोपगेट कर रही हूँ. लेकिन बाहर की दुनिया में पॉपुलर फिल्म्स, मीडिया, म्यूजिक, मैगजीन, इन सब की मैसेजिंग तो बिल्कुल कॉन्फ्लिक्टिंग है. बच्चों को इन कॉन्फ्लिक्ट का मतलब कंफ्यूजन तो होगी, बच्चों को छोड़े अडल्ट को कैसे समझाएं ये रेजोल्यूशन कैसे करना है? यही सबसे ज्यादा मुझे दुख यही होता है. जब मैं छोटी थी, 1946 में मैं पैदा हुई, एक साल बाद मेरा देश आजाद हुआ, मैं छोटी सी थी, गांव में पढ़ती थी, तो मैं सोचती थी कि जब शिक्षा बढ़ जाएगी सब ठीक हो जाएगा. मैं सोचती थी जब साइंस आ जाएगी सब ठीक हो जाएगा, जब देश तरक्की करेगा सब ठीक हो जाएगा. अब मैं देखती हूँ कि सबसे पढ़े लिखे लोग, उन्होंने वो रिलीजियस पेट्रियार्की शायद थोड़ी सी कम कर दी, लेकिन कैपिटलिस्ट पेट्रियार्की ले आए. बचपन में मुझे कुछ नहीं मालूम था कि नीला और पिंक क्या होता है. मुझे बाटा के दुकान पे जाते थे तो भाई के लिए भी उसी वही जोड़ा आता था जूते का जो मेरे लिए आता था. आज मुझे बता दीजिए बाजार में कोई चीज हो जो जेंडर्ड ना हो. इवन परफ्यूम में कैसे घुस गया, रूमाल में जेंडर घुस गया, छतरी में जेंडर घुस गया, ये लेडीज की, ये जेंट्स की, मतलब. एंड दिस इज कैपिटलिज्म, हाई साइंस, हाई एजुकेशन, एंड दिस इज व्हाट आवर एजुकेशन इज टीचिंग अस. सो यू आर एब्सोल्युटली राइट. मैं करती रहूं, कमला वसीम बड़ी अच्छी कविता लिखती है जी,
बड़े अच्छे गाने लिखती है जी, इसका बेस्ट गाना, बेस्ट 1 लाख लोगों ने देखा होगा, लेकिन बॉलीवुड का बेहुदा गाना चोली के बिलियंस के लौंडिया पटाएंगे मिस्ड कॉल से, बिलियंस, एंड पैसे वाले लोग, बहन बेटियों वाले लोग, उनको भाषण देने को बुलाओ तो क्या भाषण देते हैं सोसाइटी पे। लेकिन ये जो गाना है लौंडिया पटाएंगे मिस्ड कॉल से, मैं तंदूरी मुर्गी हूं मुझे विस्की से लटका ले, दिस इज फ्रॉम दबंग। इसको 100 करोड़ का बिजनेस मिला था, द फर्स्ट फिल्म टू गेट 100 करोड़। तो मैं किसको ब्लेम करूं, वी द पीपल ऑफ इंडिया हु गिव 100 बिजनेस। भाई आप 2 पैसा तो वो क्यों नहीं लेंगे, किसको बुरा लगता है। मैं किसको ब्लेम करूं जब बिलियनेयर एक्टर्स शराब का एडवर्टाइज करते हैं एज सोडा, एंड आई कैन नेम दीज फेलोज, दे आर बिलियनेयर्स। अरे यहां तक तेरा पैसा आया हुआ है, मर जाएगा, अपने बच्चों को पेप्सी कोला के एडवर्टाइजमेंट करते हैं, नोइंग फुल्ली वेल दैट दिस जंक ड्रिंक has created obesity among our people. So you are absolutely right, Parul, कि सबसे पढ़े लिखे लोग सबसे ज्यादा पोल्यूट करते हैं, चाहे वो मेंटल पोल्यूशन हो चाहे वो एयर पोल्यूशन हो, सबसे ज्यादा करप्ट वो होते हैं, सबसे ज्यादा अपना ईमान वो बेचते हैं। और फिर वो कहते हैं देखो उस औरत ने पैसे के लिए जिस्म बेच दिया, अरे बेचा मियां, आपने तो ईमान बेच दिया, अपनी आत्मा बेच दी, तो कौन सा ज्यादा बुरा है। तो दिस इज व्हाई यू कैन नॉट टॉक ऑफ जेंडर सेपरेटली फ्रॉम कैपिटलिज्म, फ्रॉम दिस ग्रीड बेस्ड इकोनॉमिक सिस्टम, फ्रॉम कास्ट, फ्रॉम रेस, हर तरह की बराबरी के लिए हमें लड़ना है, उस पर बात करनी है, और किसी और की न माने, कॉन्स्टिट्यूशन की मान ले बस। कमला वसीन तो कॉन्स्टिट्यूशन की बंदी है, मेरा धर्म वही है, मेरा कर्म वही है, कोशिश करती हूं मगर मेरे से भी गलतियां होती हैं, मैं भी रोज कहीं ना कहीं चूकती हूं, मगर माफी मांग के आगे बढ़ जाती हूं कि भाई ठीक है आज फिर गलती हो गई। अब मैं देखिए 50 साल से फेमिनिज्म पे काम कर रही हूं, आज भी जब मैं किसी लड़की से मोहब्बत करती हूं तो लड़की को कहती हूं बेटा यहां आ जा, बेटा क्यों बेटा कहती हूं, आज तक मैंने किसी बेटे को नहीं कहा मोहब्बत में बेटी यहां आ जा, बेटी, हाँ करेक्ट। तो पेट्रियार्की इतनी डीप है पारुल हम सबके अंदर, इतनी गहरी है हमारे अंदर कि हम सबको इस पर काम करना है और मिलकर काम करना है। और सबसे ज्यादा खुशी पावन मुझे इस बात की है कि पिछले 20 सालों से पूरी दुनिया में मर्दों ने पेट्रियार्की पर काम करना शुरू किया। इंडिविजुअल मर्द तो हमेशा थे, बुद्ध ने 2500 साल पहले औरतों को संघा में आने की इजाजत दी थी, प्रॉफिट मोहम्मद ने 1500 साल पहले उस इलाके में जहां औरत को कोई हक नहीं था तमाम हक दिए, गुरु नानक देव ने ऐसा धर्म दिया जो रियली परहैप्स वन ऑफ द मोस्ट जेंडर इक्वल रिलीजन सिखिज्म। तो इंडिविजुअल मर्द तो हमेशा से अपोज करते थे इनइक्वालिटी को, मगर आज कैंपेन्स ऑफ मेन बाय मेन अगेंस्ट पेट्रियार्की, दिस इज व्हाट गिव्स मी होप एंड दिस इज व्हाट टेल्स मी कि आज अगर औरत और मर्द दोनों मिलकर पेट्रियार्की को खत्म करेंगे, क्योंकि पेट्रियार्की दोनों का नुकसान कर रही है, बच्चों का नुकसान कर रही है, पेट्रियार्की इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ है, तो मिलकर हम अनसाइंटिफिक है, अंधविश्वास है, कास्ट भी, रेस भी, ये तमाम चीजें, और हम तो पढ़े लिखे लोग हैं ना, तो शुरू करें। इनफैक्ट वही अच्छी ये क्वेश्चन मेरा है आपसे कि जब हम शुरू करेंगे
तो हमारे ही घर में कई लोग हैं जो ये कॉन्सेप्ट मानते नहीं है, वो जो डीप रूटेड पेट्रियार्की है सबकॉन्शियसली समझ नहीं आता है, कोई सेंसिबिलिटी नहीं है। तो ऐसे किसी से कोई भी हो, हमारी मतलब हमारे इन-लॉज हो, हमारे हस्बैंड हो, हम खुद ही हो, विमेन मेन, इट डजंट रियली मैटर, पीपल हु हैव नो कॉन्सेप्ट ऑफ जेंडर इक्वालिटी, जेंडर सेंसिबिलिटी, उनको हम कैसे, किस भाषा में समझाएं, क्या कहें, सिंपलेस्ट चीज कैसे हम उनको समझाएं कि हम करना क्या चाह रहे हैं अपने घर में। नहीं बीबी, मैं नहीं मानती तुम्हारी बात। अच्छा, हाँ वाकई, क्योंकि हम लोग जब हमें सूट करता है उनकी बात मानते हैं, हम उनके तरीके से शादी करते हैं, उनके तरीके से कन्यादान करते हैं, उनके तरीके से अरेंज मैरिज करते हैं, और फिर दिल पे हाथ रख के बताओ कितनी बार उनके साथ सीरियस डिस्कशन हुए हैं इन पर, कितनी बार के साथ हमने कोई इक्वालिटी वाली फिल्म देखी है, हमने मेहनत कितनी की है। और अगर मुझे 50 साल लगे हैं पारुल, आज बेटी को बेटा कहती हूं, तो उनके साथ मैं लगाऊं ना 50 साल? तुमने क्या एक दिन में सीख लिया ये सब? Have you spent the same amount of time with your in-laws discussing these things with them, discussing कि देखो मम्मी पापा, अगर हम सब ताकतवर होंगे, सब इंडिपेंडेंट होंगे, तो फैमिली विल इट नॉट बी स्ट्रॉन्गर? आज बीवी अपने मियां से कह सके कि जीवन साथी तू चिंता मत कर यार, तेरे को कोविड होगा ना, मैं संभाल लूंगी, मैं हूं ना। एक बहन अपने भाई को कह सके, आई नो ब्रदर, पापा डजंट वॉन्ट यू टू डू म्यूजिक, ही वॉन्ट्स यू टू रन हिज शॉप, आई प्रोमिस यू आई विल रन द शॉप विद पापा, यू डू योर म्यूजिक भैया, तो भाई भी खुश होगा, बहन भी खुश होगी। सो आई फील वी नीड टू स्पेंड मोर टाइम विद पीपल। आई डू नॉट बिलीव कि कोई भी, क्योंकि हमारी सास भी तो बहू थी ना, उसने सब देखा हुआ है, वो सब जानती है, मगर अब उसको शॉर्ट रन में पावर मिली है 40 साल के बाद बेचारी को, तो उसको पावर देने का और भी तरीका है ना, उसको प्यार करके मैं पावर दे सकती हूँ, उसके साथ फिल्म पे जाके मैं पावर दे सकती हूँ, लेकिन मैं भी तो इतनी पावर हंग्री हूं। आई कैनॉट बिलीव कि कोई फेमिनिस्ट बहू अपनी सास के साथ बुरा रिश्ता रख सकती है, बिकॉज हमारे बुरे रिश्ते आते हैं लैक ऑफ सेल्फ कॉन्फिडेंस से। बीवी अपना हिस्सा लेने को भाग रही है, सास अपना हिस्सा लेने को भाग रही है, ननद अपना हिस्सा लेने को भाग रही है, मगर इफ थ्री ऑफ अस आर सेल्फ कॉन्फिडेंट, इफ वी डोंट नीड अ मैन फॉर ऑल आर नीड्स, बिफोर आई बाय समथिंग फॉर माई सेल्फ आई विल आस्क माई ननद, बता तुझे क्या चाहिए, मेरी तनख्वाह आने वाली है, तुझे क्या चाहिए बोल, शी विल बी माई बेस्ट फ्रेंड। और मम्मी को पूछू, सासू जी चलो अपन दोनों चलो स्कूटर पे बैठ जाओ यार, मदर इन लॉ फिल्म देखने चलते हैं दोनों, इनको रहने दो, आपके मियाँ को मेरे मियाँ को रोटियां बनाएंगे घर पे। सर आई हैव बीन डूइंग दिस वर्क फॉर 50 ईयर्स एंड आई डोंट नो एनी वन जिसके साथ मैंने बैठ कर 2-4 घंटे बात की हो और उसने कहा हो कि नहीं, आई डोंट बिलीव कि औरत और मर्द को इक्वल होना चाहिए। एंड बीबी दिस इज माय ओनली वर्क पर, ओनली वर्क, एंड आई हैव नॉट फाउंड अ सिंगल मैन और अ वुमन, बट आई मस्ट हैव टाइम। तो जब लोग मुझे कहते हैं कि कमला आप 1 घंटे के लिए आ जाओ, मैं कितनी रहने दीजिए, किसी और को बुला लीजिए, मेरे पास कोई ऐसी गोली नहीं है कि मैं आपके मुंह में डाल के पानी खिला दूंगी और आप फेमिनिस्ट निकल आओगे। I need 2 to 3 days to talk to people and then we can, उनके सारे सवाल खत्म हो जाने चाहिए, मेरे सारे जवाब खत्म हो जाने चाहिए, और तब हम एक नई शुरू। और अगर मैं किसी को सिखा रही हूं तो मैं मर्द की अगर इज्जत नहीं करती तो मुझे उसके पास नहीं जाना चाहिए। If I don't trust them, so I trust every man and every woman and then I start with them. और मोहब्बत से सिखाएंगे ना तो कौन नहीं सीखेगा, मेरे पास एक ही गोली है वो है मोहब्बत, हर चीज की गोली मेरे पास मोहब्बत है। सो टेक योर टाइम, बी परसिस्टेंट, डोंट गिव अप, एसेंशियली मेरे ख्याल से वही
And please know that even today you are not perfect. Not perfect, of course. Learning curve. And know a whole thing that in gender you are perfect. But in class you are perfect. That is the maid servant. कितने घंटे काम लेती हो उससे. यहाँ तो बड़ा इक्वालिटी का भाषण शुरू कर रखा है जेंडर पे. और क्लास में यहाँ तो कहती हो 8 घंटे का टाइम होना चाहिए मदर्स के लिए, बिकॉज अपर क्लास है ना, उसको 7 बजे सुबह से लेकर रात के 12 बजे तक लगा रखा. बिल्कुल. पारुल, वी आर ऑल लर्निंग, वी आर ऑल फॉलोइंग एंड गेटिंग अप. Each one. I have not met a single perfect feminist in my life. Right. And I'm nowhere near it. So if it is collective learning, और मुझे लगता है सबसे ज्यादा अगर हम किसी से सीख सकते हैं तो वर्किंग क्लास औरतों से. जब उसका मियां मारता है तो घर आके बोलती, बाहर आके बोलती है हरामजादे ने मुझे मारा. इतनी हिम्मत है उसके पास, बाहर खड़े होके बोलती है मेरा भी यहां मारा काला चश्मा लगा के. नो आई फेल डाउन. एंड ऑलवेज द थिंक कि हम उनको सिखाएंगे. आप कुछ भी सिखा सकते हो उसको, जेंडर मत सिखाने की कोशिश करना. वो छोड़ के निकल जाती है अपना घर, आप कैसे निकलोगी, क्योंकि गाड़ी तो साहब की है और ये जेवर भी साहब के और ये आनंद लोक में घर भी साहब का. आप कहीं नहीं जाओगे, आप मार खाओगी, आप गालियां खाओगी, आप वैसे कमेंट सुनोगी जो पारुल ने सुनाए थे कि औरतें करती क्या हैं. तो लंबा सफर है मगर हम चल चुके हैं मंजिल की ओर और हम चलते चले जाएंगे. बिल्कुल. और करके दिखाएंगे बीवी. जस्ट लाइक अर्चना हैज समड इट अप फॉर यू, शी सेज फेमिनिस्ट गोली है मोहब्बत. अरे वो अर्चना तो मेरी गुरु है यार, उसकी मैं क्या बात. You should see Archana's work in the Basti's. My God, you should see her work. कभी उनको लाना कि वो कैसे बच्चों को मदरिंग करें. What amazing work she is doing in the Basti's through her organization. सृजनात्मक महिला समिति और what SMS नाम है उसका. No, we would love to be associated with more people who are doing such good work. It's an eye-opener for all of us. क्योंकि हम लोग सब कुछ ना कुछ भूल जाते हैं, कुछ ना कुछ याद रखते हैं, कुछ इम्प्लीमेंट कर पाते. तो ये मेरे ख्याल से सभी को रिफ्रेशर कोर्स चाहिए होता है फ्रॉम टाइम टू टाइम. ये मत भूलो कि ये चीजें जरूरी हैं. बिल्कुल. आप एक बच्चों के साथ के एक इंटरव्यू में, सीनियर स्कूल के बच्चे थे, उनके साथ एक डिस्कशन थी और एक चीज जो आपने कही थी वो मतलब it's just stayed with me for a very long time. Your description of happiness, you said that happiness is far greater when you're trying to create it for others than for just yourself. And I think for most of us moms, life is just centered around our children, our homes, and sometimes we start feeling it's not enough. How do you think we can create more value in our lives? I think that is one thing which most women are missing. Most women who maybe don't have a professional identity outside the house. We're all working. Some of us work at home, some of us are working professionally. So for a lot of those women who are not working professionally, they don't have an identity beyond ab kuch bhi word keh le, homemaker, mother, housewife, matlab words hain, aate jaate hain, kuch theek lagte hain, kuch bahut hi kharab lagte hain. But the point is identity. What would you suggest? नहीं, अबाउट दैट हैप्पीनेस, औरों को हैप्पीनेस देने से आती है, ये मैंने नहीं कहा. देखो, ये बुद्धा ने कहा था. शांति देवा एक और बुद्ध थे, उन्होंने कहा था ऑल द हैप्पीनेस कम्स फ्रॉम वांटिंग हैप्पीनेस फॉर अदर्स एंड ऑल द अनहैप्पीनेस कम्स फ्रॉम वांटिंग हैप्पीनेस जस्ट फॉर योरसेल्फ. तो ये तो शाश्वत सत्य है. लेकिन इसके साथ साथ मैं कहना चाहती हूं पारुल, कि कोई भी औरत या मर्द जो खुद खुश नहीं है क्या किसी को खुश रख सकता है? तो मुझे लगता है कि मेरी खुशी और मेरे बच्चों की खुशी दोनों इकट्ठी चलनी चाहिए. कोई भी ना खुश मां बाप, कोई भी ना खुश टीचर्स बच्चों को खुश नहीं रख सकते. तो मुझे लगता है कि सबसे पहली चीज जो हमें करनी है, हमने माओं को खुश करना है
साल में एक बार मदर्स डे मनाकर नहीं, वो नहीं होगा. एवरी डे इज मदर्स डे. चिल्ड्रन कैन ऑल्सो मदर देयर मदर्स. संडे को बच्चे कहें, कम से कम 10 साल से बड़े हर बच्चा ये कर सकती है कि मम्मी तुम आज बैठ जाओ, वील मेक ब्रेकफास्ट फॉर यू. ऑल 10 ईयर एंड अबव चिल्ड्रन कैन डू दिस. दे कैन मदर देयर मदर्स एंड मेक देम फील हाउ वंडरफुल दे आर. तो मुझे लगता है कि हैप्पीनेस जनरेट करने के लिए मर्दों को, औरतों को, सबको आना पड़ेगा. हम औरतों ने, मिडिल क्लास औरतों ने, गरीब औरत ने हमेशा घर के बाहर काम किया है. दे हैव नेवर बीन ओनली सो कॉल्ड हाउसवाइफ्स. ये सिर्फ मिडिल क्लास को हक है हाउस होने का. वर्किंग क्लास माँ को हक नहीं है. उसको किसान भी है, मजदूर भी है, और माँ भी है, और घर भी चलाती है. वी ओनली हैव चॉइस. जहां मियाँ इतना कमाल आता है कि 4-5 बच्चे, कुत्ते, बिल्लियां, नौकर, ड्राइवर सब पल जाते हैं. ये सिर्फ एक्सप्लॉइट करने वाले लोग ये कर सकते हैं जो इतना कमाते हैं. सो दीज मदर्स नीड टू बी पैम्पर्ड. दिस इज टोटली अनफेयर एंड मीन कि एक जना सबको पैम्पर करता फिर. एंड हाउ कैन वी एक्सेप्ट इट, हाउ कैन वी टॉलरेट इट, एंड हाउ कैन वी स्टिल से मम्मी आई लव यू. बकवास है मम्मी आई लव यू. कितनी बार चाय पिलाई है उस मम्मी को तुमने, कितनी बार रात को उसके पैर दबाए हैं, कितनी बार पूछा है कि मां मैंने देखा था कल रात को पापा मिसबिहेव विद यू, हाउ हैव यू एवर डन इट. एंड देन यू कीप सेइंग मदर्स डे पे कार्ड दे दिया तो हो गया मम्मी डे. सो आई फील हमारे घरों में सबसे बड़ी जो कमी है वो इक्वालिटी की है. और अगर इक्वालिटी नहीं है तो मोहब्बत नहीं हो सकती. उसको मैं मोहब्बत नहीं मानती, उसको मैं कंट्रोल मानती हूँ, उसको मैं धोखाधड़ी मानती हूँ. तो अगर घरों में मोहब्बत नहीं होगी तो समाज में कहां से आएगी, पुलिस थानों में कहां से आएगी, पार्लियामेंट में कहां से आएगी. देखिए ना, मुझे लगता है कि बच्चों को पार्लियामेंट की जो प्रोसीडिंग होती है वो दिखानी चाहिए. मतलब इट शुड बी बैंड फॉर चिल्ड्रन. मतलब सबसे बुरा असर उनको एक दिन पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग दिखा दो. आजकल इलेक्शन में ये लोग जो एक दूसरे के बारे में कह रहे हैं, मतलब इट शुड बी बैंड फॉर एनीवन जो जिसके ऊपर इंप्रेशन पड़ सकता है. तो मुझे लगता है रियली हर जगह मोहब्बत की कमी है. मोहब्बत को थोड़ा और फैलाना पड़ेगा. और फैमिलीज में इतनी कमी है मोहब्बत की. जो घर अपनी बेटी को पराया धन कहे और मोहब्बत की बात. और इस देश में जहां देवी की पूजा होती है, 45 से 50 मिलियन बेटियों को मारा है भ्रूण में. वेजिटेरियन लोग बड़ी आसानी से बेटियां मार लेते हैं. 10 दिन देवी पूजा करने वाले बड़ी आसानी से बेटियां मार देते हैं. और उसके बाद दिवाली भी मनाते हैं, उसके बाद फिर देवी की पूजा कर लेते हैं. पता नहीं इनके दो दिमाग होते हैं, एक दिमाग से बेटी मारते हैं, दूसरे दिमाग से देवी पूजा करते हैं. I cannot believe it. सारे जहां से अच्छा. और क्या नारा है देश का दीवारों पे लिखा हुआ, बेटी बचाओ. किससे? चाइना मार रहा है क्या बेटियों को? उसके माँ बाप से बचाओ. ग्रीडी डॉक्टरों से बचाओ. उसके माँ बाप से कोई बचा सकता है? हर बेडरूम में लगा दो सीसीटीवी कैमरा के देखो माँ बाप क्या बात कर रहे हैं. बेटी की भ्रूण में हत्या कराने की बात कर रहे हैं क्या? You know, the most shameful slogan a country can have, like India, is Beti Bachao. Uske maa baap se. Abhi meri ek dost ne bahut sundar nara likha tha. Sonam Kalra, the singer. She said somewhere, Bete padhao, Beti Bachao. Padhao mane, equality padhao. Mohabbat padhao. Bete padhao, Beti Bachao. क्योंकि हमें भूत रेप नहीं करते, हमें प्रेत आत्माएं रेप नहीं करती. मेरे बेटे, मेरे भाई, मेरे पिता, मेरे हस्बैंड जाके रेप करते हैं. मेरे नहीं तो किसी के तो हैं जो करते हैं. वो पेड़ों पे से नहीं निकले नीचे. सो आई रियली
don't know. And I feel ashamed with these slogans to sing, Sare Jahan Se Achha, Bhaiya Mujhe Sare Jahan Se Achha Mat Karo. In 150 deshon mein se, bachchon ko maarne wala 130wa desh mera desh nahi hona chahiye. Itne billionaires hain yahan. Ye to nahi hona chahiye mera desh. Happiness index mein mera desh last 10 mein to nahi hona chahiye. Nahi, sabse achha nahi hai mera. पर सबसे खराब भी तो नहीं होना चाहिए. तो ये है बीबी, क्या बताएं तुम्हें, तो बस ये दिल दुखाने वाली बातें क्यों मेरे से पूछती हो तुम पारुल. चलिए थोड़ी सी फिर let's end on a more uplifting tone and uplifting note. आपने इतनी कविताएं लिखी हैं, गीत लिखे हैं, उनमें से एक हमें सुनाइए प्लीज, जो भी आपकी सिलेक्शन का है. आपने नर्सरी राइम्स भी लिखे हैं, आपने मतलब हर लेवल के लिए आपने कुछ ना कुछ लिखा है, प्लीज कुछ उनमें से सुनाए. देखिए 43 साल पहले मेरे बच्चे पैदा हुए, दो, तो उनके लिए मैं खेल खेल में कुछ लिखती थी. और जो बातें मैं आज कर रही हूं तब मैं करती थी, क्योंकि मेरे मियां को नौकरी करना नहीं पसंद था, तो ही वॉज अ हाउस हस्बैंड और मैं काम करती थी. तो ये देखिए, कपड़े धोना हमारे घर में क्या है, आओ मिलकर कपड़े धोएं, हम सब मिलकर कपड़े धोएं, अम्मा तुम लगा दो साबुन, पापा उन्हें निचोड़ेंगे, पप्पू दीदी और मैं मिलकर उन्हें सुखाने धो दौड़ेंगे, सूरज उन्हें सुखा देगा, खूब उन्हें चमका देगा, जब वो साफ हो जाएंगे हम सब पहन मुस्काएंगे. वॉशिंग क्लोथ्स, कुकिंग शुड बी एवरीबॉडीज वर्क. और इसी किताब में मम्मी थी, वो खिलाड़ी थी, हमारी मम्मी बड़ी खिलाड़ी, किसी खेल में वो ना अनाड़ी, बहुत खेल उन्हें आते हैं, हॉकी क्रिकेट उन्हें भाते हैं, सतोलिया हो या गिल्ली डंडा, ऊंचा रहता उनका झंडा, हमने खिलाड़ी बनना ठान लिया है, अम्मी को गुरु मान लिया है. तो सब तरह के स्टीरियोटाइप्स खत्म करने होंगे. और एक मेरी बड़ी पसंद वाली लिटिल पोएम है, ताता थैया सुनो मेरे भैया, काम काज सीखो, यूं ही मत चीखो, अगर खाते हो खाना तो सीखो उसे पकाना, भरना सीखो पानी अगर तुम्हें है पीना, अगर फाड़ते कपड़े तो सीखो उनको सीना, अपना काम करे जो खुद है उसका ही जीना, ताता थैया सुन मेरे भैया. तुमने एक कहा, मैंने तीन सुनाई. I said that we can continue to listen to you endlessly. हम तो सुनते ही रहेंगे, हमारे पास टाइम है, but I do know that you are pressed for time, you have several other engagements, and I would just like to thank you so much. I mean, all you've seen the comments which are coming, I kept trying to share them with everybody. Lata says, my son learned making tea for us last year. She sent out a message. Wonderful. Wonderful. And is learning a lot. Then we have, yeah, she says, Nikita says, dimag ko batti jalane wala session hai. Bahut sare messages aa rahe hain. Nishabd. बबीता ने कहा है कि वो बिल्कुल निशब्द हो गई है आपकी बातें सुनकर, और प्यार के रिश्ते में ही सब कुछ है. सो वी हैड अ लॉट ऑफ कमेंट्स फ्रॉम आवर व्यूअर्स हु आर वेरी वेरी हैप्पी टू लिसन टू यू, जस्ट टू लिसन टू व्हाट यू आर सेइंग, एंड आई थिंक इट्स इनफ फॉर अस टू स्टार्ट. एंड लाइक यू सेड कि मतलब हमें अपने माइंडसेट, बहुत बहुत बड़ा काम है माइंडसेट बदलना, लेकिन किया जा सकता है, ऐसा नहीं है कि नहीं किया जा सकता है. सो वी आर रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू, वी आर गोइंग टू टेक द लिबर्टी ऑफ कॉलिंग यू अगेन कमला जी, बिकॉज वी आर ग्रीडी नाउ, वी वुड वॉन्ट मोर एंड मोर ऑफ योर व्यूज. डेफिनेटली कम, एंड रियली आई एंजॉयड माई सेल्फ. और फिर से कहूंगी कि मदरिंग इज वन ऑफ द ग्रेटेस्ट थिंग्स इन द वर्ल्ड, एंड पेरेंट्स need to do more parenting. Mothering को थोड़ा कम करें, dadering को थोड़ा ज्यादा करें, papaing थोड़ा, पापा को बेचारों को मनी ऑर्डर भेजने वाला ना बना दें,
उनसे कहें कि वो मोहब्बत करना सीखे, मोहब्बत दिखाना सीखे, कितना मजा आएगा, आई कैन टेल देम। थैंक यू सो मच कमल, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस, बाय बाय, थैंक यू।